स्वागत है आप सभी के हमारे सजीर बाइक गुरु चैनल में आने के लिए धन्यवाद। दोस्तों, मेरा नाम है सजीरुद्दीन और आप देख रहे हैं सजीर बाइक गुरु। तो चलिए कुछ नया सीख लेते हैं। ये मीटर का वीडियो मैं बनाऊंगा। हीरो कंपनी का ग्लैमर बाइक का है और ये है रिस्टोर बटन। ये छेद हो चुकी है इसका रबर और इसमें पानी घुस जाते हैं। पानी घुसने के बाद पूरा सर्किट को भिगो कर शॉर्ट कर देते हैं और काफ़ी सारे जो जॉइंट रहते हैं वो कट जाते हैं। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ कैसे इसे ठीक करना है। दोस्तों, हमारे यहाँ काफ़ी सारे प्रॉब्लम आते हैं डिजिटल मीटर का। हमारे मालदा डिस्ट्रिक्ट पर कोई मीटर का मैकेनिक नहीं है और कलकत्ते पर है, बहरमपुर पर है, लेकिन कोई मैकेनिक नहीं है। और मैं एक मैकेनिक हूँ मोटरसाइकिल का और मुझे थोड़ा जानकारी होती है इलेक्ट्रॉनिक के बारे में। का है कि मैं बाइक का पूरा वायरिंग का काम करता हूँ। हमारे यहाँ जितना भी गैरेज है हमारे पास ही लाते हैं। अगर कोई बड़ा फॉल्ट होता है तो मैं ही ठीक करता हूँ। तो ये डिजिटल मीटर मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था और काफ़ी सारे कमेंट आ रहा है। तो दोस्तों देखिए, इसी तरह आप अच्छे मैकेनिक देके खोलिए, ठीक है। देखिए मैं ऐसे करके खोल रहा हूँ। इसी तरह एक अच्छा मैकेनिक को बोलिए कि डिजिटल मीटर मेरा खोलिए और जो इलेक्ट्रिक मैकेनिक होती है उसे हमारा वीडियो दिखाइए। देखो ये मैंने सर्किट बाहर कर ले चुकी हूँ और मुझे चेक करना है। देखो मैं ये मीटर है मेरा, ये है टेस्टर मीटर और मैं इसी से सर्किट को चेक करता हूँ। तो यहाँ फॉल्ट है, देखो ये मीटर काम नहीं कर रहा है। तो इसी जगह से एक छेद है और ये सर्किट कटी चुकी है। तो मुझे इस सर्किट को बनाना है। देखो दोस्तों, मैं शॉर्ट करके दिखा रहा हूँ। यहाँ से ठीक है और यहाँ ठीक नहीं है। तो मुझे क्या करना है, थोड़ा यहाँ एक तार लगा के मुझे शॉर्ट करके वहाँ लाइन घुसाना है। तो आयरन होना चाहिए आपके पास, रांगा होना चाहिए और पेस्ट होना चाहिए। ये तीन चीज़ होना चाहिए आपके पास। और एक छोटा तार लेके आप यहाँ झाल कीजिए जैसे कि मैं कर रहा हूँ। देखिए आपका मीटर में ये नहीं होगा, जो यहाँ जो फोल्ड हुआ है यही होगा, आपके दूसरी जगह पे फोल्ड हो सकता है। पानी पड़ने के बाद ये जो सर्किट है ना, ये पूरा पानी से भिगो के शॉर्ट हो जाता है, इसी का कारण फोल्ड हो जाता है। अब मैं मीटर से मापता हूँ। देखो यहाँ वोल्ट आ गया और इस आईसी पर, प्रोसेसर पर भी वोल्ट आ गया, कनेक्शन चालू हो गया। तो इसी तरह आप पूरा चीज़ को चेक कर लेना। लेकिन ये आपका टेस्टर मीटर होना चाहिए, वरना आप आंखों से नहीं दिखाई देगा कहाँ सर्किट कटा हुआ है। जैसे कि मैं माप रहा हूँ, देखिए कैसे कैसे मापना है। देखिए आपको सर्किट थोड़ा दिखाई दे रहा है लेकिन उसका अगल नहीं दिखाई दे रहा है। तो आप चेकअप कीजिए इस वायर का लिंक कहाँ तक है। पूरा लिंक को आपको पहचानना है और चेक करना है। जहाँ आपका शक हो कि यहाँ कटा लगा रहा है मुझे, तो मैं इस चीज़ को मैं चेक कर लूँगा। तो मैंने पूरा चेकअप करने के बाद अब मैं फिटिंग कर रहा हूँ। दोस्तों देखिए, ध्यान से देखिए, इस मीटर को फिट करना है बड़ी ध्यान से। यहाँ जो डिस्प्ले है, डिस्प्ले को पूरा आहिस्ता आहिस्ता करके आप गचाइए, वरना आपका डिस्प्ले टूट जाएगा और कनेक्शन नहीं पाएगा, फिर आपका नुकसान हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से आपको पूरा चीज़ अच्छा से आहिस्ता आहिस्ता करना चाहिए। दोस्तों देखिए, मैं एक मैकेनिक हूँ, मैं इसके बारे में जानकारी है इसलिए मैंने खोल लिया। लेकिन मोटर बाइक का मैकेनिक ये रिपेयर नहीं करता है, मीटर को साहस नहीं करेगा, क्योंकि वो बोलेगा डायरेक्ट ये ख़राब हो चुकी है, इसको नया लगाना पड़ेगा। तो अगर आप एक बाइक है आपके पास और आपको ठीक करना है, तो अच्छा मैकेनिक देखिए, हमारा वीडियो देखिए, उसको बोलिए ऐसा करके खोलिए, वो आपको बोलेगा। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के पास जाइए, आपका मीटर ठीक हो जाएगा। तो थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट। जुड़ा रहिए सजीर बाइक गुरु का साथ।